हप्पू सिंह जी, हप्पू सिंह जी। हाँ मैं रमेश माथुर हाँ हाँ। आपका नया पड़ोसी हूँ। अरे बैठो बैठो, बैठ जाओ। हाँ, पड़ोसी हो तो फिर इतने आने को कष्ट काया करो, आते जाते हो तई मिल लेती। हप्पू सिंह, मैं जिस काम के लिए आया हूँ वो थाने में ही होगा। मुझे आपके खिलाफ शिकायत लिखवानी है। काहे क्या कर दो? मैं एक उपन्यास लेखक हूँ, लेकिन आपके खर्राटे की वजह से नहीं लिख पा रहा हूँ। क्या बोली? हमारे खर्राटे की वजह से लिख नहीं पा रहे मतलब? एक्सक्यूज मी सर, एक्सक्यूज मी सर, आपने तो कहा था कि आपकी नींद पूरी नहीं होती, और ये लेखक महाशय बता रहे कि आप तो पेल पेल कर खर्राटे लेते हैं सर। हम एक रेपटा मारेंगे ना सारी इतनी बिखर जाएगी। चुप! बड़ी अम्मा बन रहे हो जैसे तुम दबा के तैयार हो सारो। क्या कह रहे? हम समझे नहीं आपकी मतलब। आप लिख रहे, हमारी खर्राटे घुस रहे, क्या कह रहे? आपके बेडरूम हाँ और हमारे बेडरूम के बीच एक दीवार है, ओके। तो आपका खर्राटा सुनाई पड़ता है। तो तुम्हारा कहने को मतलब है कि हमारे इतने तेज खर्राटे हैं कि जो दीवार है बाकी बात भी तुम्हारे कान में सुनाई दे रही। कमाल कर रहे। एक सेकंड। रुको जी। हाय वो भैया, थाने में भी चैन नहीं है हमारे भी ने। हेलो रज्जू, बोलो कैसे याद करूं? तुमसे तना की एक अर्जेंट बात है करने हमें। हाँ तो पूछो ना, हम तो शुरू से तैयार हैं, टाइम से आ जाना बस। अरे सुन तो लो यार, अबे वैसी सुनो। हम जो कह रहे कि जब हम सोते हैं तो हमारे खर्राटे आती हैं का तेज तेज, और इतनी तेज आती का कि कोनो पड़ोसी तक को मतलब दिक्कत हो जाए, दूर मतलब जो पड़ोसी है, बाकी खर्राटे से नहीं है। भाई खर्राटे तो हमारे कानों में लोरी को काम करते हैं। तो एक छोटी सी नन्ही सी जो नाक है ना वो बजती है खाली, और वो भी इतने प्रेम से बजती है ना, फुर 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 फुर। एक मिनट एक मिनट, जब बात तनक तुम फिर से तेज बोलियो। ऐसा इधर होगा जी, तुम्हारे खर्राटे जो है ना छोटे वाले ऐसे लोरी को काम करते हैं। तुम्हारी नन्ही सी नाक जो है बजती है बस, अब वो भी ऐसे सुर में बजती है, फुर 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 फुर। तुम्हें हम तनक देर में कर रहे। बताओ, हमारे रोमांस की लंका लगा दी ना। दिन में काम आते हैं ना रात में काम आते हैं। कैसा आदमी है जो हमाओ? काहे जो हैं? हमारी बीबी हमारे बिल्कुल पास में सो रही है, कई कमरा में हम मियाँ बीबी सो रहे, और बतख को हमारे खर्राटे से दिक्कत नहीं है, और सारू हमारे तुम्हारे बीच में चीन की दीवार है तो भी फाड़क है। तुम्हारे कान में हमारे खर्राटे, आदमी है का पजामा। हप्पू सर बिल्कुल सही बोल रहे हैं। ड्यूटी पर भी जब ये सोते हैं तब भी कोई आवाज नहीं होती। क्या मैं झूठ बोल रहा हूँ? आपके खर्राटे की वजह से मैं उपन्यास नहीं लिख पा रहा हूँ। ऐसो है डोकर, तुम्हारी हम कर रहे उम्र को लिहाज, समझ रहे? जाको बाहर को रास्ता दिखाओ। हप्पू सिंह, बाहर से बात कीजिए। तमीज से बात करो। एक तो झूठो इल्जाम लगा रहे हो, हमारी नींद की बैंड बजा रहे हो। तू वो उपन्यास लेके ना लेके ऐसी तैसी कराओ। देख लूंगा मैं। देख लीजिए, हम तो इतनी सो रहे, इतनी जग रहे। ग्रैंड सर प्लीज। जब आने हो जब देख लीजिए। एहसान कर रहा हूँ हम पे उपन्यास कर रहा हूँ लिख के। ये लटका है जो कर रहा हूँ। रेशू इज कमिंग। कौन? कमिश्नर साहब आ रहे हैं। चैन साहब आगे आइए सर, आइए। आ रही ना। आइए आइए, प्लीज बैठिए। जैन साहब जय हिंद। ये क्या हुलिया है? सॉरी सर, अभी 2 मिनट पहले बाथरूम से लौट आ रही थी, आप अचानक आ गए। जैन साहब जय हिंद। हाँ हप्पू सिंह, आज मैं अपने बहुत पुराने दोस्त से तुम्हें मिलवाने लाया हूँ। ये है मिस्टर रमेश माथुर साहब, बहुत बड़े लेखक हैं, लिखते हैं। जैन साहब क्या रेशु, मैं कितना भी बड़ा लेखक हूँ, लेकिन गोल्फ में आपसे पीछे हूँ। अरे कैसी बातें कर रहे हैं माथुर साहब, पूरे गोल्फ क्लब में आप ही के नाम के चर्चे हैं। हम तो बस सीख रहे हैं। गोल्फ तो ठीक चल रहा है,
लेकिन लिखना नहीं हो पा रहा है। कोई तो है जो बहुत तंग कर रहा है। हप्पू सर, हप्पू सर, मैं सबके लिए जूस लेकर आऊं? कुछ घंटे पहले माथुर साहब यहाँ पे आए थे। सर ये तो नींद में थे ना, ये इन्हें आई थी, हम तो गौरा कर रहे थे, कंफ्यूजन दूर ना। हम हमारी भेंट भई है इनसे, हमारी मुलाकात भई है इनसे। और इन्होंने ये कहा कि तुम्हारे खर्राटों की वजह से ये उपन्यास नहीं लिख पा रहे हैं। हमारी खर्राटन की वजह से? हाँ जी जी, लेकिन सर असल में बात का है। और तुमने इनके साथ में बदतमीजी की और इन्हें धक्के मार के इनको भगा दिया। हमने? बता। जी सर। ए, क्या बता रहा हूँ? हमने बदतमीजी करी? बिल्कुल नहीं करी। हम बड़े अच्छे से पेश आए साहब, पूछ लो आप सामने बैठे। ये क्या तरीका है अप्पू सिंह, ये क्या तरीका है? घटिया। सब एक बात बताओ, हम अपने घर में खर्राटे ले रहे, हमारी बीवी तक को दिक्कत नहीं है, पड़ोसी को दिक्कत हो गई, जब मैं कब बात भाई मतलब कौन तो का जा में हाथ हो गई, इन्हें दिक्कत हो रही है। हम हमारे घर है, हम अपने घर में खर्राटे ले सकते ना। लेकिन तुम्हारे खर्राटों की वजह से किसी को दिक्कत हो तो तुम्हें माफी मांग लेनी चाहिए। अभी के अभी तुम इनसे माफी मांगो। हम सब का माफी मांगे? बताओ, हम घर के मालिक, हम अपने घर में चैन से चीखें, चैन से खर्राटे लें, कुछ भी करें। हम इनके घर में जाके अगर खर्राटे ले रहे होते तो आपकी बात सही होती, इन्हें दिक्कत होती। ऐसे में हम माफी नहीं मांग सकते, हमें भी दिक्कत हो रही है, इनके चक्कर में हम चारों बेल्ट नहीं लगा पा रहे। तो मैं फिर शिफ्ट कर जाता हूँ। अप्पू सिंह, हाँ सर। आज रात को तुम पुलिस स्टेशन में ड्यूटी दोगे और दिन में अपने घर पे सोओगे। मतलब ये कि आज रात से तुम्हारी ग्रेवयार्ड शिफ्ट शुरू, मतलब कि नाइट ड्यूटी। अरे साहब जी सजा ऐसे आप हमें नहीं दे सकती, इतनी बात को बतंगड़ बना रही जी। सजा कैसी भाई, देख नहीं रहे हो आजकल रात को कितने क्राइम बढ़ रहे हैं, तो रात में भी नाइट ड्यूटी बहुत जरूरी है। तो आज से रात को तुम पुलिस स्टेशन में ड्यूटी दोगे और दिन में जाके अपने घर के बिस्तर पे चाहे खांसो, चाहे छींको, चाहे चीखो, जो मर्जी आए वो करो। कोई फायदा नहीं होगा भाई, ये तो नाइट ड्यूटी में भी सो जाएंगे। तुम हो ना भाई, तुम इन पे नजर रखोगे। मतलब सर? यानी कि तुम्हारी भी आज से नाइट ड्यूटी शुरू। हाँ सर, प्लीज लेट्स गो। ओ भाई, ओ दादा। क्या भाई? भाई ने भाई को मरवा दिया भाई।